हाल ही में तालिबान ने अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया है। उन्हें केवल कुछ हफ्ते ही लगे अफगानिस्तान की सरकार गिराने में और अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट देश छोड़कर भाग चुके हैं। तालिबान ने अफगानिस्तान पर चारों तरफ से कब्जा कर लिया था और लोगों के पास इकलौती जगह बचती थी काबुल एयरपोर्ट, अगर वो देश छोड़कर भागना चाहते थे तो। और इसी वजह से काबुल एयरपोर्ट पर ऐसा मंजर देखने को मिला जिसे देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। वहाँ के लोग एरोप्लेन में लटक कर जाने की कोशिश कर रहे थे, पर जैसा कि ये नहीं हो सकता था, एरोप्लेन से लोग नीचे गिर गए और उनकी मृत्यु हो गई।